ज्यादा पैसा कमा रहे हैं तो गाड़ी ले आएंगे, महंगे महंगे कपड़े पहनने लग जाएंगे, महंगा मोबाइल चलाने लग जाएंगे। ये दो कौड़ी के लड़के हैं, इन्हें ये नहीं पता मूर्खों को कि पैसे का सदुपयोग कैसे किया जाता है। ये गाड़ी घोड़े में तुम पैसे उड़ा रहे हो, ये समझदारी नहीं है। बाबा जी भी लायक दहेज में मिली है यार। अभी कहीं बाहर आया हूँ, घर जाके हंसूंगा। हो ही जाने तो आज विवाद, जब बेइज्जती है। इसी को बोलते हैं खुद को रोस्ट करना। तो अपनी वाली मुझे गिफ्ट कर दो ना। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ। आप सबको अपनी प्यारी माँ की कसम है, जल्दी से सब्सक्राइब करके जाना।